आ आ आ उड़ने की फिराक में देखो, जैसे ही मैं हाथ उठाऊंगा वैसे उड़ जाएगा वो। देखो सर दिखा रहा है कैसे, ऐसे सर को आहिस्ता आहिस्ता सहलाओ, ऐसे वो अपना पैर खोल कर दिखाता है। मज़ा आ रहा है धूप में, डर लग रहा है ये उड़ ना जाए फिर। देख लो, अगर ये उड़ा ना फिर नहीं आएगा दोबारा। उड़ जा रहा है, उड़ रहा है वहाँ पर। आ ये उड़ रहा है, देखो गच पर बैठा। आ देखो नारियल गच पर बैठा है। आजा आजा, दोस्तों हमारा जॉन चला गया। सुबह से उसको पकड़ के बैठा और अचानक उड़ा और आसमान में देखा था, घूम रहा था। एक नारियल गछ पर बैठा। मैं उसके नज़दीक गया था उसको बुलाने के लिए, उसका सीरीज दिखाकर। वैसे वो उड़ ही नहीं रहा था कि उस जगह से उठ भी नहीं पा रहा था। वो उड़ कर अलग जगह चेंज किया, वैसे ही बाज आ गया उस पर। दोस्तों बाज ले गया उसको। मैंने बहुत ढूंढा, शायद मिल जाए, कहीं बैठा हो, बहुत ढूंढा पर मिला नहीं।